ओपन स्पेस या मुद्याल हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करना सामाजिक कार्यकर्ते साधबीन मुबारक कधी कभी मनस गायब होता तर कधी गाड़ी पैसे मोबाइल मूल्यवान वस्तु गायब तर आश्चर्य वाटा नको पण आपल्या जालना शहरातील अनेक भागात थेट ओपन स्पेसची जागाच गायब झाल्याचा धक्कादायक खुलासा सामाजिक कार्यकर्ते सातबिन मुबारक यांनी केलाय तर ओपन स्पेस ची जागा विकून अनेक लोकांनी पैसे कमावले असा आरोप देखील सामाजिक कार्यकर्ते सातबिन मुबारक यांनी केलाय तर ओपन स्पेसचा मुद्दा घेऊन हायकोर्टात याचिका दाखल करणार असल्याचा त्यांनी म्हटलंय आज भी कल छत्रपती कॉलोनी जो महानगरपालिकाने कारवाई करी अभी इसी तरह से मैं हाईकोर्ट में भी जल्द जाने वाला हूँ महागन नगर पालिका और जिलाधिकारी को भी निवेदन दिया हूँ मैंने कि जो दुखी नगर में ओपन स्पेस गायब हो चुके जबकि ये सुने थे कि इंसान गायब होता लेकिन दुखी नगर का एक हाल ऐसा है कि वहाँ के पूरे ओपन स्पेस गायब हो चुके और वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग बन चुकी आज दखी नगर में एक भी ओपन स्पेस बचा नहीं है ये सबसे बड़ा घोटाला है जो दखी नगर में किया गया और बहुत जल्दी ये दखी नगर का घोटाला एक आठ से पंद्रह दिन में सामने आएगा और जिसने भी यहाँ जिसने ओपन स्पेस जिसको बेचा है जो लाखों करोड़ों रुपए लिए है कई चाहे वो कोई भी रहो तो उन पर जल्द से जल्द एफ आई आर कर करके उनके जल्द से जल्द उनको ये ओपन स्पेस खाली करना पड़ेगा और महानगर पालिका के आयुक्त सर को जिलाधिकारी सर को जैसा आप पूरे महाराष्ट्र में हम देख रहे हैं महाराष्ट्र सरकार अतिक्रमण को लेकर बहुत अच्छे से कदम उठा रही है लेकिन आज दुखी नगर में जो ओपन स्पेस गायब हो चुके जो वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग बन चुकी आज दुखी नगर में जो एक भी ओपन स्पेस नहीं है बहुत जल्द इसकी ओपन स्पेस इस के बारे में कार्रवाई शुरू होने वाली है और जल्द से जल्द इसमें हाईकोर्ट में एक हाई याचिका भी दाखिल होने वाली है सामाजिक क्राइम अपने परिसर ताजा बातिया घड़ा चाह विश्वासार्य व्यासपीठ पहात रहा ग्लोबल न्यूज मराठी एकमेव